अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू अनदर वीडियो। पहले मैं तुमको दिखाऊंगा एक्स। ये देखो दोस्तों, ये है एक्स, सुपर एक्स गन है। डैंग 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 शैंग। चलो फिर मैं तुमको दिखाऊंगा। ये देखो दोस्तों, और एक स्नाइपर राइफल। ये बहुत ही बढ़िया स्नाइपर राइफल है ये। और ये देखो, ये है डिजिटल पिस्तौल। दिस इज डिजिटल पिस्तौल। वाओ, बहुत ही डेंजरस किस्म का डिजिटल पिस्तौल है ये। चलो ये अभी मैं इधर रख दूंगा। फिर मैं तुमको दिखाऊंगा शूटर गेम शॉटगन। ये देखो दोस्तों, ये है शूटर गेम शॉटगन। ओए होए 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 होए, क्या जबरदस्त शूटर गेम शॉटगन है ये। और उसके बाद दोस्तों, ये देखो, ये एक डिजिटल पिस्तौल है ये, और एक डिफरेंट मॉडल का डिजिटल पिस्तौल। इधर भी एक डिजिटल पिस्तौल है। ये देखो, ये दो डिजिटल पिस्तौल है मेरे पास। वाह, बहुत जबरदस्त है। फिर मैं तुमको दिखाऊंगा M416 मशीन गन। ये देखो दोस्तों, ये है M416 मशीन गन। फिर दोस्तों, मेरे पास पिस्तौल देखो दोस्तों, ये देखो, ये पिस्तौल है ये। वाह, क्या जबरदस्त पिस्तौल है ये, लाभली पिस्तौल। और दोस्तों, ये देखो, और एक शॉटगन। ये देखो, लोड किया। यस, क्या पावरफुल है भाई, क्या पावरफुल है। चलो चलो चलो, फिर मेरे पास मशीन गन भी है। ये देखो, ये है मशीन गन। वाह, और छोटा सा हेलीकॉप्टर भी है। ये देखो, ये है छोटा सा हेलीकॉप्टर। उसके बाद और एक डेंजरस गन है मेरे पास। ये देखो दोस्तों, लाभली। फिर ये देखो दोस्तों, और एक शॉटगन देखो। ये देखो, ये है शॉटगन। वाओ, लाभली किस्म का एक शॉटगन है ये। आई लव दिस गन। ये देखो, और एक स्नाइपर राइफल देखो दोस्तों, लोडर है ये। वो बहुत पावरफुल है ये। फिर ये देखो, रियलिस्टिक MP5 सब मशीन गन। ये है MP5 सब मशीन गन। और उसके बाद सुपर हीरो स्पाइडरमैन ब्लास्टर गन। दिस इज सुपर हीरो स्पाइडरमैन ब्लास्टर गन। सो दोस्तों, बाय बाय।